टॉप 5 अमेजिंग फैक्ट। नंबर 1, आपको जानकर आश्चर्य होगा कि एफिल टावर पर जो पेंट किया गया है उसका वजन 10 हाथियों के बराबर है। नंबर 2, सेहत के हिसाब से देखा जाए तो अलार्म हम लोगों के लिए हानिकारक होता है क्योंकि यह हमें झटके से उठाता है। नंबर 3, 10 ग्राम सोने से बाल जितनी पतली तार 1600 मीटर तक बनाई जा सकती है। नंबर 4, टटेरी एक ऐसा पक्षी है जो कभी भी पेड़ों पर नहीं बैठता है। नंबर 5, क्या आपको पता है एक वायलिन बनाने में 70 अलग अलग प्रकार की लकड़ी लगती है। तो दोस्तों, आपको कब पता चला कि एमबी का फुल नेम मेगाबाइट होता है? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।